फर्स्ट स्टेप है कि आप इंस्टॉलेशन करो अपने मदरबोर्ड की। सेकंड स्टेप है आप सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करो, जिसमें सबसे पहले आपको कॉइनेक्स पे अपना एड्रेस क्रिएट करना होगा। एड्रेस क्रिएट कर उस वॉलेट का आपने डिपॉजिट एड्रेस फाइंड आउट करना है। उस एड्रेस को कॉपी करके आपका नेक्स्ट स्टेप होगा ethermine.org से लेटेस्ट माइनर सॉफ्टवेयर विंडोज़ या मैक के लिए या लिनक्स के लिए डाउनलोड करो, और डाउनलोड करने के बाद जो स्टार्ट फाइल होगी उस स्टार्ट फाइल में एडिशन करो। एडिट करके उसमें अपना वॉलेट एड्रेस प्लेस करो। तो जैसा आप यहाँ पे 250 जो मदरबोर्ड है उस पर 5 GPU इंस्टॉल्ड हैं, वो फुल वर्किंग पे हैं। साथ में यहाँ पे आपके पास Z170 जो मदरबोर्ड गेमिंग G1 है, वहाँ पे 2 कार्ड हमने इंस्टॉल किए हैं, तो वो भी फुल वर्किंग में है। तो दोस्तों एक बार व्यू ले लेते हैं कि किस तरह से हमारी ये मशीन्स वर्क कर रही हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो, ये जो मशीन है ये मशीन है आपकी BTC 250 मदरबोर्ड वाली। इसमें हमने ये 5 जो मदरबोर्ड के ऊपर राइजर केबल के थ्रू 1070 कार्ड्स को हमने इंस्टॉल किया हुआ है। अभी सभी फैंस जो हैं 85 फैन हमें आउटपुट दे रही है 143 मेगाहर्ट्ज के करीब। और जो सेकंड मशीन है ये इंस्टॉल किया है हमने Z170 के ऊपर। इस मशीन को आप देख सकते हो, यहाँ पे फैन जो कूलिंग फैन है काफ़ी बड़ा हमने यूज़ किया हुआ है। जो पावर सप्लाई है हमने 1200 वाट की RGB लाइट हमने यूज़ की हुई है। यहाँ पे जो रैम्स हैं हमने इंस्टॉल किए हैं 32 GB, बाकी 2 स्लॉट खाली हैं, उसमें हम 32 GB और इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास 1070 के ये 2 कार्ड इंस्टॉल किए हैं। दोनों कार्ड हमारे SLI ब्रिज के साथ कनेक्टेड है। तो SLI के साथ हमने इसलिए कनेक्ट किए हैं ताकि हम डीप लर्निंग का जो रिसर्च का काम है वो हम कर सकें इस पे। वाईफाई के साथ हमने इसको कनेक्ट किया है। तो जैसा आप देख सकते हो गेमिंग G1 का ये मदरबोर्ड है। इसमें मदरबोर्ड के ऊपर आपका ये SLI ब्रिज लगा हुआ है। SLI ब्रिज के ऊपर ये आपके दोनों फैंस फुल 85 ये फ़ैन लगाया है कूलिंग के लिए। 2800 RPM के ऊपर ये मूव कर रहा है। तो